यस बेटा, ओपन चैप्टर नंबर 13, चैप्टर नंबर 12, हीरोन्स फॉर्मूला। चैप्टर 12, हीरोन्स फॉर्मूला। सो एक्सरसाइज 12.1, फर्स्ट क्वेश्चन वी आर टू डू। Yesterday I told you about the Heron's formula. Heron's formula is used to find the area of triangle when three sides are given to us, right? So first question is, a traffic signal board indicating school ahead is an equilateral triangle with the side A. Now, see better on the board. There is an equilateral triangle. Side कितनी है उसकी? A. ठीक है? We have to find the area of an equilateral triangle. So, let it is given that each side is A. We will write each side of equilateral triangle is A. Each side of equilateral triangle is A. Now, what is S? S kya hota hai? Semi-perimeter. Semi-perimeter means sum of all the three sides divided by 2. That is A plus B plus C by 2. Now, A is also A, B is also A, C is also A. So it is A plus A plus A by 2. So यहां से हमारे पास A की value, S की value क्या आती है बेटा? 3A by 2. Right? Note down please. Now we have to find the area of triangle. So I am going to do it at the top. Area of triangle is equal to square root of S into S minus A into S minus B into S minus C. Okay? Now let's put the values. I hope you have noted this. Okay? Dekho beta, aapka A bhi A hai, B bhi A, C bhi hai, aur S ki value kitni hai? 3a by 2, right? So let's substitute the value here. 3a by 2, then again 3a by 2 minus a, 3a by 2 minus a, and 3a by 2 minus a. A, B, C सब a है, तो उसको a के साथ replace कर देंगे, ठीक है? Now, 3a by 2. Now see the bracket. इधर देखो, 3a by 2 minus a. 2 LCM, यहां क्या है a के नीचे? 1. So can I write 3a by 2 a? LCM is 2, 2 divided by 2 is 1, 1 into 3A is 3A, minus. 1 ke table mein 2, 2 pe, 2 into A is 2A. So, it is going to be, what we are going to get? A over 2. A over 2. So, sari brackets mein humare paas kya aega solve karke? A by 2, A by 2, A by, because all the three brackets are same, hai na? So, bachche, now see, how many 2 we are having inside the bracket, inside the square root? 1, 2, 3, 4, 4 hain. So, root mein se pair bahar aata hai. Upar kitni a? 4. So, can I write a into a over 2 into 2 root 3? So, we can write it as 3a square unit.
This is the area of the equilateral triangle which we oftenly use. Suppose the question is, if the side of an equilateral triangle is 5 cm, find the area. तो उसके लिए पूरा ये फॉर्मूला नहीं लगाएंगे, क्या करेंगे, सीधा लिखेंगे एरिया ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल इज √3/4a² a इज 5 एंड वी विल फाइंड आवर एरिया ऑफ दैट ट्रायंगल. सो इन दिस फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट ऑफ ऑल दे सेड दैट इफ द साइड इज a देन व्हाट विल बी द एरिया. सो इफ द साइड इज a देन द एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल इज √3/4a². आई होप इट इज क्लियर. Kindly note down beta, then I'll rub and we'll do the next part of this question. Now further, now it is saying if the perimeter is 180 cm, if the perimeter is 180 cm, then what will be the area of that signal board. So agar perimeter 180 hai, now perimeter is 180 cm, what is perimeter means a plus b plus c कितना है हमारा 180 cm. ये लिखना जरूरी नहीं है ऐसे a plus b plus c. आप सीधा लिखोगे कि अगर perimeter 180 cm है तो semi perimeter कितना होगा 90. या ऐसे कर लो, छोड़ो, a plus b plus c 180, all the three sides are equal, so 3a is equal to 180. A is equal to 180/3. A कितना आ गया बेटे 60 cm. अब क्योंकि हमने एरिया निकालना है, सो वी विल राइट नाउ देयरफॉर एरिया ऑफ सिग्नल बोर्ड इज √3/4a² √3 cm². रूट की वैल्यू डालने की जरूरत नहीं है, ऐसे छोड़ो, 900√3 cm². ओके एंड स्टूडेंट्स, those who have not sent me the notebooks, please send, and don't send the Euclid chapter, as Euclid chapter, introduction to Euclid geometry, is not in your syllabus anymore, though we have done it, okay, but don't send me that notebook for checking, theek hai, uski PDF mat banana. Yes Aditya, yes Aparan, bolo. मैम इस क्वेश्चन में हमने √3a² / 4 यूज किया है, हम मैम सिंपल नेम लिखकर सारे डिजिट्स लिखकर भी सॉल्व कर सकते हैं ना, कैसे, फॉर्मूला लगाकर मैम? यस फॉर्मूला लगा के, पर मैम यस एस एस माइनस ए वाला लगाकर उसमें आपका एस कितना आ जाएगा, ये पेरीमीटर एस मीन सेमी पेरीमीटर दैट इज 90, 90 इनटू 90 माइनस 60, 90 माइनस 60, यस यू कैन डू, यू विल गेट द सेम आंसर, बट व्हाई टू डू दैट, बट व्हाई, आपको पता है एरिया ऑफ इक्विलेटरल ट्रायंगल है, उसमें 90 करोगे 90 माइनस 60 कर सकते हो, सेम ही आएगा, बेटर टू यू डू दिस, बट आप कर सकते हो, उसमें कोई गलत नहीं है. यस आदित्य मैम, ट्रायंगल्स वाला चैप्टर भी कटवा दिया, ट्रायंगल्स वाला चैप्टर कटवा दिया, किसने कहा,
नहीं बेटा ओके यूक्लिड डिडक्टेड है ओके मैम अपनी तरफ से कोई बात नहीं है मैं बनाऊं ऐसे ओनली इंट्रोडक्शन टू यूक्लिड इज डिडक्टेड अभी के लिए इतना बता रहे हैं आपको रिटर्न में देंगे कि कौन सा चैप्टर है कौन सा नहीं नोटबुक भेज रहे हो इसलिए मैंने बोला डोंट सेंड मी द नोटबुक ऑफ दैट यूक्लिड चैप्टर ओके मैम हाँ जी धीरेन मैम जो इसका लास्ट पार्ट था जिसमें 3a/2 into a/2 into a/2 था उसमें मैम आपने जब रूट से उसको बाहर निकाला तो आपने सिर्फ आपने एक आपने दो के पेयर में निकाला लेकिन उसमें तो सिर्फ तीन ही थे तीन क्यों थे चार ए थे a/2 into a/2 into a/2 और एक 3a/2 में भी तो ए था मैम वो हम निकाल सकते हैं वहां से मल्टीप्लाई हो रहा ना बेटे 3 by क्या आया था हमारा 3a/2 into a/2 into a/2 ये क्या हो रहा है ये सब मल्टीप्लाई हो रहा है ये पेयर प्लस थोड़ी हो रहा है जो नहीं निकाल सकते ठीक है बी इंटू ए क्या बी इंटू ए मल्टीप्लाई हो रहा है ठीक है बच्चे ओके मैम ऑल राइट सो कम टू द क्वेश्चन नंबर 2 नाउ The triangular side walls of a flyover have been used for advertisements. जो flyover होता है उसके side पे जो wall है वो advertisement के लिए use हुई है. Wall कैसी है? Triangular. जब ऐसे flyover के नीचे की तरफ उतरते हैं देखते हैं ना triangular portion होता है वैसे. The sides of the wall are given. The advertisement yield an earning of ₹5,000 per meter square per year. A company hired one of its wall for 3 months. How much rent did it pay? Now, we have to tell that if a company hired the wall for 3 months to advertise, अपनी company को advertise करने के लिए उन्होंने wall ली 3 months के लिए, तो उसको उनको कितना rent देना पड़ेगा? अब सबसे पहले तो हमें ये find करना है कि उन्होंने जो wall है, triangular wall है, उसका कितना area लिया, है ना? इतनी ट्राइंगल बड़ी वॉल है उसमें से ए कितना एरिया लिया साइड्स गिवन है सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर गोइंग टू फाइंड द एरिया ऑफ ट्राइंगल इन दिस क्वेश्चन सो लेट्स स्टार्ट सेकंड क्वेश्चन ए इज इक्वल टू 122 मीटर B is equal to 22 meter, C is equal to 120 meter. Now, what is S? A plus B plus C by 2, 122 plus 22 plus 120 divided by 2. What, how much? So it is 264 over 2. So S is 132 meter. Now, area of triangle. अब यहाँ पर आपको क्लियर है कि ये ट्राइंगल मीन्स जो ट्राइंगल वॉल का पोर्शन उन्होंने एडवर्टाइजमेंट के लिए लिया है तो हम एरिया ऑफ ट्राइंगल ही लिखेंगे कि बच्चों की एंट्री नहीं खत्म हो रही है Again, you go and come, minus 122, right? S is 132, then 132 minus A, that is 122. 132 minus 22 and 132 minus 120. Teen sides are, kisi ko bhi A, kisi ko bhi B, kisi ko bhi C le sakte ho. So let us solve it. 132 multiply. 132 minus 122 is 10. Now 132 minus 22 is 2 minus 2, 0. 3 minus 2, 1. 110 multiply. 12. Multiply 12. अब इसको solve कैसे करते हैं?
ऐसे नहीं कि सारा मल्टीप्लाई कर देना है, हमने ये देखना है कि रूट में से हम किसको बाहर निकाल सकते हैं, फिर बाकी बचे हुए नंबर का क्या बनाना है फैक्टर्स। पहले 132 के फैक्टर्स बनाएंगे, ठीक है, इसको लिखते हैं 2 × 2 × 3 × 11, दिस इज 132। देन वी हैव 10, व्हाट इज दिस 110? 10 मुझे दिख रहा है यहाँ पर, एक 11 एक 10, 110 को मैं लिख सकती हूँ 11 × 10। जरूरी नहीं है प्राइम फैक्टर्स बनाने हैं, आवर मोटिव इज टू फाइंड द एरिया ऑफ ट्राइंगल, कैसे कि हम अगर कोई नंबर पेयर में है रूट में उसको बाहर निकाल सके रूट के, तो 110 को लिखेंगे 11 × 10, व्हाट इज 12, 2 × 2 = 4, 3 × 4। अब देखो ये पेयर में 2, ठीक है, ये 11 पेयर में, फिर ये 10 पेयर में, ऐसे मैं आपको समझाने के लिए कर रही हूँ। आप इकट्ठा लिखना चाहते हो ठीक है, नहीं लिखना चाहते हो ना माइंड में कैलकुलेट कर रहे हो तब भी ठीक है। मीन्स एक 2 बाहर, एक 11 बाहर, एक 10 बाहर, फिर एक और 2 बाहर, और ये बचा एक 3 और एक 2, तो एक 3 भी बाहर। ऑल द नंबर इन साइड द रूट आर इन पेयर, सो वी टेक दम आउट ऑफ द स्क्वेयर रूट, व्हाट वी गेट 22 × 2 = 44 × 3 = 12 = 13, so 1320 meter square is the area of the triangular wall that is being used for the advertisement. Note down. Now further beta, it is written, what is the cost of the rent? 5000 per meter square per year. अब इन्होंने बताया एक मीटर स्क्वायर का जो रेंट है 12 मंथ्स के लिए कितना है। हमने क्या निकालना है, ध्यान से सुनो, what is given कि ये एक मीटर स्क्वायर है एरिया, इसका रेंट 12 मंथ्स के लिए कितना है 5000। हमने क्या फाइंड करना है, जो हमारा एरिया है, मान लो हमारा एरिया है इतना, ठीक है 1320, इसका रेंट 3 मंथ के लिए कितना है, उसके लिए लिखेंगे हम रेंट फॉर 12 मंथ्स फॉर 1 मीटर स्क्वायर इज 5000 रुपीज। यस, 1 मीटर स्क्वायर एरिया के लिए 12 मंथ का कितना रेंट है 5000। रेंट फॉर 1 मंथ फॉर 1 मीटर स्क्वायर इज 5000/12, एंड रेंट फॉर 3 मंथ्स फॉर 1 मीटर स्क्वायर इज 5000/12 × 3। कितना है आपके पास 5000/4। Now it is what? It is the rent paid by that company for 3 months, but for how much area? For 1 meter square. हमने कितने एरिया के लिए रेंट पे करना है 1320। पहले हमने 3 months तक पहुंचे, because the company is hiring the board only for 3 months. So rent for 3 months for 1320 meter square area, it will be 5000/4 × 1320।
इट विल बी ₹165,000. This will be the rent paid by the company for 3 months for hiring 1,320 meter square area. So, beta, I will explain this area. It is clear to you how we have find. ये चीज़ दोबारा समझो. What is given to us? 12 months का rent. 1 meter square area के लिए, ठीक है? तो हमने लिख दिया कि 12 months का rent 1 meter square area के लिए कितना है? 5,000. जैसे unitary method लगाते थे, अगर 12 महीने का rent 1 meter square area के लिए इतना है, तो 1 महीने का कितना होगा? 1 month का divide करेंगे, 3 months का कितना होगा? Multiply कर दिया. इतना कि ये, now what is this? This is the rent paid by the company for 3 months. अगर वो बिल्कुल छोटा सा मीटर 1 meter square area लेती, बट हाउ मच एरिया द कंपनी इज टेकिंग? दिस मच. सो 1 meter square के लिए इतनी मनी 1,320 meter square के लिए उससे मल्टीप्लाई कर देंगे. नाउ दे आर टॉकिंग अबाउट 3 months, क्योंकि 3 से हमने ऐसे इसको सॉल्व कर दिया. एनी डाउट टू एनीवन? नोट डाउन एंड ऑल द क्वेश्चंस यू हैव टू डू इन योर पेयर. हाँ जी बेटा, क्लियर? नाउ लेट्स रीड द थर्ड क्वेश्चन. देयर इज अ स्लाइड इन अ पार्क. वन ऑफ इट्स साइड वॉल हैज बीन पेंटेड इन सम कलर विद मैसेज कीप द पार्क ग्रीन एंड क्लीन. इफ द साइड्स ऑफ द वॉल आर दिस दिस एंड दिस, फाइंड द एरिया पेंटेड इन कलर. सो दिस इज होमवर्क यू आर गोइंग टू यूर सेल्फ. वॉट इज गिवन? 3 साइड गिवन है एरिया निकालना, ठीक है? ए लास्ट लाइन में देखो 15, 11, 6. एक को ए ले लोगे, एक को बी, एक को सी, फिर एस निकालोगे, ए प्लस बी प्लस सी बाय 2 करके, देन यू विल फाइंड द एरिया. वेरी इजी, यू कैन डू योर सेल्फ. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 4. फाइंड द एरिया ऑफ ट्राइंगल two sides of which are 18 and 10 and the perimeter is 42. Again, this is very easy. Let's do. Anyone who is still noting it down? Next question number 4. दो साइड्स गिवन है और पेरीमीटर गिवन है. क्या है? ए इज 18 सेंटीमीटर, बी इज 10 सेंटीमीटर, सी वी डोंट नो. व्हाट इज गिवन टू अस? पेरीमीटर इज 42 सेंटीमीटर. शॉर्ट में लिखेंगे सीधा, ऐसे पूरा लिखने की जरूरत नहीं है. साइड्स ऑफ ट्राइंगल, पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल नहीं, ठीक है? पेरीमीटर, व्हाट इज पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल? A plus B plus C, sum of all sides. Yes. Perimeter क्या होता है? Sum of all sides. 18 plus 10 plus C is 42 centimeter. So what is C? 42 minus 28. कितना हो गया? 12 minus 8 is 4. 14 centimeter. आगे आपके पास C 14. A कितना है? 18. B is 10 and C is 14. फॉर्मूले में और क्या होता है? S. So you will find S. जैसे S find करने के बजाय आप सीधा भी लिख सकते हो that if the perimeter is 42, then what is the semi-perimeter? 42 by 2, 21. देखो 21 नहीं आएगा.
तो ये सारी कैलकुलेशन करने के बजाय सीधा, बिकॉज पेरीमीटर इज सम ऑफ ऑल द ट्रायंगल्स, ऑल साइड्स ऑफ ट्रायंगल सेमी पेरीमीटर्स का हाफ, तो सीधा लिख सकते हो आप 21. नाउ वी विल फाइंड द एरिया. जल्दी लिख लो ये. Area of triangle is square root of s into s minus a into s minus b into s minus c. Twenty one into three into eleven into seven. ठीक है, आगे 21 को लिख सकते हैं. 3 7 21 into 3 into 11 into 7. ये जैसे कैलकुलेशन आप कई बड़े नंबर आ जाते हैं सपोज, अगर फिर फैक्टर्स बनाने की जरूरत होती है, बट समटाइम्स तो सीधा सीधा हो जाता है, जरूरी नहीं है मल्टीप्लाई करना है. ठीक है, जैसे हमने 110 को सीधा 11 into 10 लिख दिया था, उस तरह से आप कोशिश किया करो कि कैलकुलेशन मुश्किल ना बनाओ. नाउ सी, 3 इज इन पेयर, 2 3 है, 1 बाहर, 2 7 है, 1 बाहर, क्या बचा रूट में, 11. So 21 root 11 centimeter square is the area of this triangle. No need to put the value of the root. Any doubt? ठीक है बेटा, क्लियर है. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब. साइड्स ऑफ द ट्रायंगल आर इन द रेशियो 12:17:25 एंड द पेरीमीटर इज 540 सेंटीमीटर. फाइंड इट्स एरिया. अगेन इट इज वेरी इजी. लुक हियर ऑन द बोर्ड, क्वेश्चन नंबर 5. Now you all know you have done ratio and proportion. जब भी हमें कुछ रेशियो में गिवन होता है, हम क्या करते हैं, रेशियो हटाते हैं, साथ में कॉन्स्टेंट लगाते हैं. Let it be, the constant be x. So 12:17:25 आपको गिवन है. हम जब रेशियो हटाते हैं तो क्या करते हैं, let a. What is a? A is the first side of triangle. हम हीरोन्स फॉर्मूला कर रहे हैं, हमें पता है ए बी सी आर द साइड्स ऑफ द ट्रायंगल, तो लिखने की जरूरत नहीं है. लेट फर्स्ट साइड, नो, लेट ए इज इक्वल टू 12x, बी इज इक्वल टू 17x एंड सी इज इक्वल टू 25x. ठीक है, नाउ व्हाट इज गिवन, यहां लिख लो आप. Let A, B, C be sides of triangle. You never know. मान लो कई बार कोई और टीचर चेक करते हैं आपकी पीडीएफ, तो वो कहेंगे ए बी सी क्या है, तो आप लिख लो. ठीक है, फिर उसके हमारे नंबर नहीं कटने चाहिए कि हाफ मार्क्स उनके बच्चे ने ये नहीं लिखा कि साइड्स ऑफ ट्राइंगल है, तो आप लिख दो. हर क्वेश्चन में लिख दिया करो ए है बी सी, वेयर दीज आर द साइड्स ऑफ ट्राइंगल. ठीक है, सो देयर विल बी नो चांस, ऐसे कटते नहीं है नंबर, बट फिर भी हम कोई गुंजाइश नहीं छोड़ेंगे. व्हाट इज गिवन नाउ, पेरीमीटर. पेरीमीटर आपको गिवन है 540 सेंटीमीटर, राइट. नाउ बेटा रेशियो हटा दी, ये साइड्स आ गई. पेरीमीटर क्या होता है, ए प्लस बी प्लस सी, दैट इज 12x प्लस 17x
प्लस 25x इज इक्वल टू 5। ठीक है, सब x में है, लाइक टर्म्स ऐड हो जाएंगी, 25, 35, 42, 44, 54, x की वैल्यू कितनी आ गई बेटा, 10। आपने ट्राइंगल का एरिया निकालना है, ट्राइंगल के एरिया के लिए हमें साइड्स पता होनी चाहिए, बट यहाँ पर साइड्स किसने गिवन थी, रेशियो में, मीन्स उसके साथ एक कांस्टेंट लगता है, ठीक है ना, तो हमें उस कांस्टेंट की वैल्यू निकालनी है, हमने एक्स निकाल लिया कितना 10, देयरफोर ए इज 12 इंटू 10 120 सेंटीमीटर, सिमिलरली बी इज 170 सेंटीमीटर एंड सी इज 250 सेंटीमीटर एंड व्हाट इज एस, सेमी पेरीमीटर मीन 540 डिवाइडेड बाय 2, 270 centimeters. So now we can put the values in the formula. So area of triangle is square root of S, S minus A, S minus B, S minus C. That is further you can do. Last step you can do it before. We will get 270 into 8 270 05 150 into 100 into 20. अब इधर देखो बोर्ड पे ये रब करने लगी ऊपर वाला पोर्शन, ये देखो बेटा ये 270 means 27 into 10, 150 means 15 into 10, कितने zeros हैं? 1, 2, 3, 4, 5. 27 into 10 into 15 into, या फिर आप अपने माइंड में 1, 2, 3, 4, 4 zeros हैं, तो 2 बाहर निकाल लेंगे. 100 बाहर, या 100 को क्या लेंगे? 100 का एक zero बाहर, और इनका एक जीरो बाहर, व्हाट वी आर लेफ्ट विद 27 इनटू 15 इनटू 20, फिर इसका आगे आप सॉल्व करो, दैट विल बी योर एरिया ऑफ द ट्रायंगल. ठीक है बच्चे, सो टाइम इज ओवर, टुडे यू विल बी गेटिंग योर टेस्ट एट 2 o'clock. ठीक है, एंड स्टूडेंट्स गूगल फॉर्म में एक ना आपको लिंक आएगा, सुन लो मेरी बात ध्यान से, यू विल गेट अ लिंक, इट इज अ फॉर्म ऑफ अ क्विज, मींस एमसीक्यू है उसमें, तो आपने अपना मोबाइल नंबर भरना है, नेम, क्लास, फिर सबमिट हो जाएगा डायरेक्टली, इट विल कम टू मी. ओके, चलो, सी यू, टेक केयर.